गुड मॉर्निंग दोस्तों। अब हम लोग केदारनाथ से बटुक भैरवनाथ जा रहे हैं। सुबह के 5:30 बजे हैं और अब हम लोग चढ़ना स्टार्ट करते हैं। बटुक भैरवनाथ का मंदिर कल का ही बंद हो गया है, फिर भी हम लोग बाहर से दर्शन करेंगे क्योंकि हम लोग तो काफ़ी दूर से आए हैं। आप लोग जैसा कि जान ही रहे होंगे, हम लोग बनारस से आए हैं और पीछे देखिए ये हिमालय दिख रहा है, थोड़ा बहुत बर्फ़ गिरा हुआ है और इधर ये जो लाइटें जल रही हैं, इधर से हमको होते हुए चलना है बटुक भैरवनाथ की तरफ। चलिए चला जाए। बटुक भैरवनाथ की तरफ चलने के लिए ये एक पुल क्रॉस करना होता है, देख सकते हैं कुछ इधर। और इधर देखा जाए तो ये सभी बर्फ़ गिरे हुए हैं। मॉर्निंग में इसका व्यू थोड़ा और अच्छा आएगा। हमारे साथ के ये किशन सर, समीर सर, अजय सर, आगे विकास सर, ये सब चल रहे हैं साथ में। और मंदिर की तरफ ये पहला स्टार्टिंग हम लोगों का। लगभग आधे से 1 घंटे लगेगा चलने में, हो सकता है 45 मिनट भी लगे। ऊपर से व्यू देखें तो कुछ ये बिल्डिंग्स वगैरह हैं। हम लोग चढ़ना स्टार्ट कर दिए हैं। पीछे देखिए वो दिख रहे हैं केदारनाथ जी, और अभी ऊपर काफ़ी ज़्यादा चलना है। और देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से है। अगर ऊपर हिमालय देखना चाहें तो ये हिमालय है जो काफ़ी खूबसूरत नज़र आ रहा है। जैसे जैसे ऊपर चल रहे हैं, ऑक्सीजन का प्रेशर लो होता जा रहा है और सांस लेने में थोड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। तो जिनको लंग्स की बीमारी हो, सांस लेने में दिक्कत हो, वह हार्ट के पेशेंट हो, तो यहाँ तक आने का प्रयास न करें, नीचे से ही दर्शन करें और चले जाए। धन्यवाद। जैसे जैसे ऊंचाई पर चले जा रहे हैं हम लोग, ठंडी बढ़ता जा रहा है और गलन हद से ज़्यादा होती जा रही है। भैया आप कुछ कहना चाहेंगे? मैं क्या कहूँ, मुझे थकान तो नहीं महसूस हो रहा, लेकिन एटमॉस्फेरिक प्रेशर घट जाने के कारण लेवल ऑफ ऑक्सीजन घट गया, जिससे सांस लेने में बहुत घुटन हो रही है। दिक्कत केवल सांस लेने का है और एनर्जी की कोई कमी नहीं है। अगर मन में चाहत और बाबा के प्रति आस्था हो तो बड़ी सी बड़ी मिसाल को छुआ जा सकता है, जो हम सब यहाँ साबित करके दिखा भी रहे हैं। आप आएँ, आस्था और लगन के साथ अपनी मन्नतों को पूरा करें, मैं यही कहूँगा। जैसा कि भैया ने कहा कि प्रेशर की वजह से, एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से सांस लेने में कठिनाई हो रही है, तो उन्होंने एकदम बिल्कुल सही कहा। जैसे 2-3 कदम चलने के बाद ऐसा लग रहा है कि ऑक्सीजन हम लोग कैप्चर नहीं कर पा रहे हैं, खींच नहीं कर रहे हैं। हम लोगों का लंग्स उस लेवल के लिए बना ही नहीं है। तो अगर आपको यहाँ आना हो तो रिलैक्स करके आइए, थोड़े दूर चलिए, रेस्ट करिए, फिर थोड़े दूर चलिए और फिर रेस्ट करिए। अगर आप सोचेंगे कि एक ही बार में आए तो हो सकता है आपको ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़े। और इसी के साथ साथ हम लोग को दिखेंगे ये बटुक भैरवनाथ जो झंडा दिख रहा है वही है, और वो ज़्यादा दूर नहीं है, कुछ ही क्षणों में हम लोग पहुंच जाएंगे। यहाँ से नीचे का व्यू देखा जाए तो ऐसा लग रहा है कि एकदम छोटे छोटे अच्छे अच्छे घर बने हुए हैं, जिसमें मानव सभ्यता निवास नहीं करती होगी, क्योंकि यहाँ से कुछ ज़्यादा ही छोटे दिख रहे हैं। जो टेंट है वो तो और ज़्यादा छोटा दिख रहा है। ये गेट है श्री बटुक भैरवनाथ जी का, और वहाँ पर उनका मंदिर है।
जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि मंदिर कल का ही बंद हो चुका है, जिससे हम लोग पास नहीं जा पाएंगे। हालांकि थोड़ी दूर जा सकते हैं और मंदिर के पास या उन बटुक भैरव जी के पास नहीं पहुंच सकते क्योंकि बंद हो चुका है। तो चलिए आगे चला जाए। मंदिर के प्रांगण में हम लोग 1 घंटा बजाकर प्रवेश कर रहे हैं और कुछ इस तरह से हम लोग पहुंच चुके हैं। ये मंदिर है भैया, देख सकते हैं। हम लोग बटुक भैरवनाथ जी का दर्शन कर अब नीचे वापस केदारनाथ जी की तरफ चल रहे हैं और आपको हम कुछ अच्छी चीज़ें दिखाते हैं। ये देखिए क्या है, ये बर्फबारी हुआ है। हिमालय का कुछ छोटा भाग है, इधर भी बर्फबारी है। इतनी ऊंचाई पर होने की वजह से और बर्फ़ पड़ने की वजह से यहाँ पर ठंडी काफ़ी ज़्यादा होती है। ये देखिए ग्लेशियर पिघल कर पानी आ रहा है और हम लोग सोच रहे हैं एक बार और ऊपर चलकर फ़ोटो खींच लिया जाए। तो चलते हैं ऊपर, लेकिन से ऊपर और ज़्यादा ठंडी है। वापस नीचे वो देखिए हेलीपैड है।